भोपाल में कप सिरप से बच्चों की मौत का मामला। स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल का बयान। दूसरे राज्यों से आने वाली दवाओं पर बयान दिया। दूसरे राज्यों की दवाओं की जांच के लिए बनेगी योजना। जांच के बाद ही मार्केट में उसे अप्लाई किया जाएगा। तमिलनाडु सरकार ने लापरवाही की है। सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस लेना जरूरी है। कप सिरप से बच्चों की मौत का मामला, जिस पर स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि दूसरे राज्यों से आने वाली दवाओं की जांच के लिए बाकायदा योजना बनेगी। उसको टेस्ट किया जाएगा, उसका परीक्षण किया जाएगा, तब जाकर उसे मार्केट में अप्लाई किया जाएगा। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में लगातार कप सिरप से बच्चों की मौत के बाद सरकार एक्शन मोड में है। कंपनी के मालिक को गिरफ्तार किया गया। मेरे साथ स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल मौजूद हैं। सर, कार्रवाई इस मामले में हो रही है, लापरवाही कहां हुई जब पता ही नहीं चल पाया कि अमानक कप सिरप सप्लाई हो रही है? ना देखिए, जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के तहत जिस फैक्ट्री में दवाई बनी है वहाँ से निकलने से पहले उसको गुणवत्ता का सर्टिफिकेट लेना चाहिए था, जिसको COA कहते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस। उसमें कहाँ से लापरवाही हुई है तमिलनाडु सरकार देखेगी। मध्य प्रदेश की सरकार भी उसमें जांच कर रही है, क्योंकि जो हमारी प्रक्रिया है दवाई वितरण की और दवाई बिक्री की और मैन्युफैक्चरिंग की, उसके बीच में ये स्पष्ट है कि जहाँ मैन्युफैक्चरिंग होती है उस स्टेट की जवाबदारी उसके प्रति बनती है। मैं ये समझना चाहता हूं कि जब किसी बाहर के स्टेट से मध्य प्रदेश में दवा आ रही है तो क्या MP गवर्नमेंट उस दवा की कोई जांच पड़ताल अलग से नहीं करती है? ना, ऐसे प्रत्येक दवा की जांच नहीं करती है, लेकिन रैंडम चेक करती है। रैंडम भी सैंपल हम लेते हैं और रैंडम सैंपल में जो आते हैं उनकी जांच करते हैं। लेकिन जो दवा जहां बन रही है उसकी अनिवार्य रूप से वहां पर जांच होना अनिवार्य है। तमिलनाडु सरकार ने क्या जांच नहीं की, लापरवाही की, ऐसा कह रहे हैं? निश्चित रूप से ये सबसे पहली जवाबदारी तमिलनाडु सरकार की बनती है। एक सवाल ये है कि जब पता चला कि दवा अमानक है, सैंपल लिए गए, सैंपल डाक से भेजे जाते हैं सर भोपाल, 2 दिन लेट पहुंचते हैं, दशहरे के बाद हमने तो उसमें तत्काल कार्रवाई की थी। तत्कालीन हमारे जो कलेक्टर थे उनने कार्रवाई की है और जो भी दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई। कांग्रेस सवाल उठा रही है, लगातार इस्तीफे की भी बात की जा रही है। कांग्रेस का काम करने का वो कांग्रेस करे। तमिलनाडु में उनकी सरकार, उनके सहयोगी दल की सरकार है, उससे भी मांग करे तो ठीक है। आखिरी सवाल ले लेता हूं, जो हर दवाओं की जांच नहीं होती है, क्या अब इस घटना के बाद जो बाहर से इंपोर्ट होंगी दवाएं उनकी जांच की जाएगी, या फिर जो अन्य कंपनियां हैं इसमें मिलावट, उसको लेकर सरकार क्या कदम उठा रही है? हर दवा की जांच होती है, हर बैच की जांच होनी चाहिए, ये अनिवार्य है। लेकिन इसके लिए मैन्युफैक्चरिंग जहां होती है उसकी जिम्मेदारी है। लेकिन अब हम कोशिश करेंगे दूसरे स्टेट से भी जो बन के आ रही दवाइयाँ उनको हम कैसे और जांच करने के बाद ही बाजार में भेजें, उसकी प्रक्रिया के लिए निश्चित रूप से विचार करेंगे। दूसरे स्टेट से आने वाली दवाओं को मार्केट में कैसे मध्य प्रदेश में उतारा जाए, इसको लेकर जांच हो पहले, ये विचार राज्य सरकार करेगी। स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल का यह दावा है और जिम्मेदारी भी है कि जो घटना हुई उसको लेकर जो आरोपी उनके ऊपर कार्रवाई है। दावा यह है कि सभी दोषियों पर कार्रवाई की जा रही है। भोपाल से कैमरा पर्सन अभिषेक सिंह के साथ आकाश द्विवेदी, NDTV।